दिल्ली में बच्चों की सुरक्षा के लिए एक बड़ा कदम लिया गया है। कोल्ड और उससे मिलते जुलते कफ सिरप पूरी तरीके से अब बैन कर दिए गए हैं। छिंदवाड़ा में 11 बच्चों की मौत के बाद ये कदम उठाया गया क्योंकि सिरप में खतरनाक DEG मिला और किडनी फेल और मौत का कारण बन सकता है। थोक और रिटेल दुकानदारों को 24 घंटे में स्टॉक रिपोर्ट देने का आदेश मिला है। ये सर्वे 6 से 10 अक्टूबर तक चलेगा। अभिभावकों से अपील है कि बच्चों को बिना डॉक्टर की सलाह के कोई सिरप न दे और अगर सिरप दिखे तो तुरंत पुलिस या ड्रग इंस्पेक्टर को सूचना दे। आरब न्यूज आपसे अपील करता है कि सतर्क रहे और सावधान रहे। धन्यवाद।